गाइस फाइनली हम लोग पहुंच गए जहां पे भोज होने वाला है। देखिए यहाँ पे पान का भी बंदोबस्त किया गया है और यहाँ पे फुचका का भीड़ लगा हुआ है, पानी पूरी जिसको बोला जाता है। नहीं तो पीछे से मम्मी लोग भी आ गई। मम्मी, छोटी मम्मी, बड़ी मम्मी, ये छोटी मम्मी है, ये इसकी मम्मी, शाहरुख खान की मम्मी, ये बड़ी मम्मी, इसको तो पहचानते ही हैं। स्कूल वाला दोस्त मिल गया, गाड़ी 10 बजे। The next day. तो गाइस हम लोग का स्कूटी पंचर पे पंचर हो रहा था, इस वजह से हम लोग सोचे कि इसका टायर और ट्यूब दोनों ही चेंज करवा दें। तो ले जा रहे हैं टायर और ट्यूब चेंज करवाने के लिए। देख सकते हैं पीछे वाला एकदम पंचर हो चुका है। टायर तो पूरा हाल में एकदम लास्ट पोजीशन चल रहा है। तो यही टायर लगेगा हम लोगों का स्कूटी में। बहुत दिन से टायर हम लोगों का ख़राब था, एकदम लास्ट कंडीशन में चल रहा था। ये न्यू टायर लग जाएगा। तो हम लोग का टायर चेंज हो रहा है अब अच्छा खासा चलेगा। ये टायर एकदम ख़त्म था, बहुत बार पंचर हुआ, लगता है हमको 20-25 बार से ज़्यादा ही हो गया है पंचर।
तो फाइनली हम लोग का टायर चेंज हो गया, बस लास्ट सीट चल रहा है, कंप्लीट ही हो चला है। गाइस, आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा? अगर आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बने रहिए मेरे ब्लॉग के साथ। बाय।